देखो ये हमारा मेडिकेटेड पानी है, ये मेडिकेटेड पानी है। इसको हम नॉर्मल टेम्परेचर में रखेंगे, पहले जो आम होता है ना उसके बाद ज्यादा नहीं रखेंगे, जो यानी आराम से पिया जाए, ना ठंडा हो ना गर्म हो, ठीक है। और पीना सबसे पहले हम, जैसे इन्होंने दूध लिया, ये दूध पिया इन्होंने, देखो ठीक है, दूध पी रहे ना, ठीक है। इसको नाक से भी पी सकते हो, मुंह से भी पी सकते हो, जैसा आपका मन करे, ठीक है। फिर दूध पीते ही पानी को अपना ठंडा करना शुरू कर दो। जब आपका पानी नॉर्मल हो जाएगा, ये पानी को लेके 1 लोटा, 2 लोटे, 3 लोटे, 4 लोटे, 5 लोटे, मिनिमम कोशिश करना है 5 पी लेना। 5 का मतलब 2.5 लीटर हो गया, ठीक है। अगर 2 लीटर के बाद वॉमिट आती है तो 2 लीटर में रुक जाना, 1.5 लीटर की बात आती है तो 1.5 लीटर में रुक जाना। लेकिन जब तक वॉमिट अपने आप ना आए, जब तक अपने आप ना आए तब तक आपने इंतजार करना है, ठीक है। जब पूरा आपका भर जाए पेट, उसके बाद 4 उंगलियों को गले के अंदर, ठीक है, बैठे बैठे ही, जैसे यहां पर आप बैठ जाओगे आराम से, 2 उंगलियां गले के अंदर ऊपर नीचे लगाएंगे। नाखून किसी के बड़े हुए ना हो, नेज अगर है तो उसको आपने काट लेना, किसी के भी हो काट लेना। 2 उंगलियां ऊपर नीचे करेंगे। जब आप इसको ऊपर नीचे करोगे पानी ऑटोमेटिक बाहर आएगा। अपना हाथ आपको गर्म पानी से ही वॉश करना है, ठीक है। वो आपको एक एक बंदे हमारे होंगे जो बीच में आपका हैंड वॉश आपका करवाएंगे, ठीक है। जब आपका पानी निकलना शुरू होगा, कोशिश करो 2 बार 4 बार उंगली हिलाते हुए, उंगली बाहर नहीं रखेंगे, उंगलियां गले के अंदर रखेंगे। नहीं सर, जो मैं बता रहा हूँ ऐसे सिर ऐसे, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, उंगली ऊपर नीचे होगी, ठीक है सर। ऊपर नीचे करेंगे, उंगलियों को अंदर बाहर नहीं करेंगे, ऊपर नीचे करेंगे और अंदर तक ले जाके उंगली को बाहर बिल्कुल भी नहीं निकालेंगे जब तक पानी नहीं आता। हैंड वॉश करते रहेंगे। जब पानी मुंह से निकलना बंद हो जाता है, आपको लगता है, फिर आप खड़े हो जाएंगे ऐसे, इस पोर्शन के अंदर, एक ऊपर एक नीचे, ऐसे हो जाएंगे ऐसे। फिर ऊपर से नीचे करेंगे उसको, ठीक है, निकालेंगे धीरे धीरे। और जब आपका सब निकालना है, यानी जो आपने पानी पिया सब निकल जाए। अगर किसी को चक्कर आता है, किसी को दिक्कत आती है तो बैठ जाएगा। अगर ना निकले तो सर, अगर किसी का नहीं निकलता कोई बात नहीं, आराम से आप जब आप टॉयलेट जाओगे ऑटोमेटिकली निकल जाएगा, सबको निकल, एंड में आपका दूध निकलेगा। जब आपका दूध निकलना शुरू हो गया तो इसका मतलब कि आपकी भ्रमण पूरी हो, ठीक है। आराम से करना है, किसी ने टेंशन से नहीं करना, जल्दी नहीं करनी। पानी स्पीड से पीना है, पानी स्पीड से निकालना, वो ध्यान रखना। उसके बाद आपका सबका ब्रेकफास्ट के लिए हमने हल्का दलिया रखा है, ठीक है। अंदर जाके आपके पास चद्दर होगी, यहीं पर आपने रेस्ट करना, होल्ड कम से कम 4 से 5 घंटे। उसके बाद दलिया खाना नहीं, दलिया अभी भी खा सकते हो, आधे घंटे बाद, दलिया आधे घंटे बाद भी खा सकते हो। बाद में अभी आपने हैवी नहीं खाना, कुछ भी, पूरा दिन आज बिल्कुल लाइट खाना है, बिल्कुल हल्का खाना। दलिया 2 टाइम खा सकते हो, अभी भी खा सकते हो, दोपहर को भी खा सकते हो, ठीक है। गुजिया बिल्कुल नहीं खानी, बाहर का कोई नहीं खाना, और रात तक हल्का फुल्का खाना, ठीक है। किसी को दिक्कत हो कोई पूछ लेना, जबरदस्ती मत करना। थैंक यू हर एक का आने का, शुक्रिया जी, बहुत बहुत थैंक यू।